दोस्तों, खाना खाने के बाद अक्सर लोग डकार लेते हैं। खाने के बाद डकार का आना एक आम बात है। कई जगहों पर तो खाने के बाद डकार लेने को भोजन पचने से जोड़कर देखा जाता है। डकार आना पेट भरने का संकेत भी माना जाता है, लेकिन डकार जब सामान्य स्थिति में भी बार बार आए और खाने के बाद बहुत ज्यादा डकार आए तो ये एक चिंता का विषय है। ये पेट में बहुत अधिक गैस बनने का कारण भी हो सकता है। दरअसल खाने के बाद खाने के साथ पेट में हवा भी चली जाती है, जो डकार के रूप में शरीर से बाहर निकलती है। तो दोस्तों, आगे जानेंगे कि डकार आना कई शारीरिक समस्याओं की तरफ इशारा भी करता है, जिसमें पहला है पेट का अल्सर। कुछ लोगों को बार बार डकार आना पेट में अल्सर की तरफ इशारा करता है। ऐसी स्थिति में आपको सीने में जलन महसूस होती है। बहुत ज्यादा खाना खाना, मसालेदार भोजन करना और मोटापा पेट में अल्सर की समस्या को बढ़ा सकता है। इसके साथ ही पेट में एसिड बनने से भी कई बार बहुत ज्यादा डकार आती है। दूसरा है दोस्तों इरिटेबल बाउल सिंड्रोम। ये आंतों से संबंधित एक समस्या है जिसमें आपकी बड़ी आंत प्रभावित होती है और इसमें कई बार आंतों को नुकसान भी होता है। इरिटेबल बाउल सिंड्रोम होने पर बहुत ज्यादा डकार आती है और आपको दर्द, कब्ज, गैस जैसी समस्याएं बनी रहती है। और तीसरा कारण है दोस्तों भागदौड़ भरी जिंदगी। कई बार बेतरतीब जीवन शैली और गलत खान पान के कारण भी बहुत ज्यादा डकार आने लगती है। कुछ खाद्य पदार्थ जैसे पत्ता गोभी, फूल गोभी और कार्बोनेटेड पेय पदार्थों के कारण भी डकार आने की समस्या हो जाती है, क्योंकि फूल गोभी, पत्ता गोभी, बीन्स, ब्रोकली आदि खाने से पेट में गैस बनने लगती है और यही डकार आने का कारण बनती है। इसलिए इन चीजों को रात में खाने से बचें। और चौथा कारण है दोस्तों अपच। बार बार डकार आने का एक कारण पेट की अपच भी हो सकता है, यानी आपका हाजमा खराब हो सकता है। आपने जो भी खाया है वो पच नहीं रहा है और ये समस्या होना आम बात है। लंबे समय तक कब्ज रहने से भी डकार आने की समस्या हो सकती है। इसके लिए आप सबसे पहले अपने कब्ज को ठीक करने की कोशिश करें। और पांचवा है दोस्तों छोटी आंत में बैक्टीरिया का बहुत अधिक बढ़ जाना। छोटी आंत में बैक्टीरिया बढ़ने से लगातार डकार आने की समस्या शुरू हो सकती है। बैक्टीरिया होने पर छोटी आंत का एक खास हिस्सा प्रभावित होता है, जो कि डकार आने का कारण बन सकता है। तो दोस्तों, यदि आपको बहुत ज्यादा डकार आने की समस्या हो रही है तो अपने डॉक्टर से संपर्क करें और उसको अपनी समस्या के बारे में बताएं। इसके अलावा अपना खान पान सुधारें, अपनी जीवन शैली में सुधार करें और अपने डाइजेशन को दुरुस्त करने की कोशिश करें। तो दोस्तों, ये तो थी बहुत अधिक डकार आने की बात। अब इजाजत दीजिए, एक नई जानकारी के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। धन्यवाद।